नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो ये देखिए आप अभी कितना फ्लड आया है नाले में। आप देख सकते हैं कि कितना पानी बढ़ चुका है। आप विजुअल्स में देख सकते हैं कि फ्लड जो आया है। ये देखिए आप कितना पीछे कहीं बादल फटा है, बहुत ज़ोर की आवाज़ आई थी और जिसकी वजह से ये पानी का लेवल बहुत काफ़ी बढ़ चुका है और मिट्टी गंदा पानी आ रहा है इधर से। तो आप देख सकते हैं इधर कितना बारिश पड़ी है पीछे। तो अभी हम लोग भी डरे हुए हैं कि काफ़ी ज़्यादा फ्लड आ रहे हैं दुनिया में, बहुत सारे लोग गए हैं पानी में के साथ। अभी हमको भी डर लग रहा है। तो आप देख सकते हैं इधर ओह तो देखिए पानी का भाव देखिए सर, ये देखिए, ये विजुअल से मैं आपको दिखा सकते हैं भाई कितना पानी बढ़। ओहो ये देखिए भाई। ओ तो अपनी हिफाजत करिएगा। ओके अब हम रखते हैं, इधर थोड़ा दिखाएंगे आपको। ये देखिए कहाँ तक पानी आया है। ये हमारा रास्ता है, इधर से बगला किला जाता है। ये देखिए पानी को खान। आप देखिए इधर कितना डर लगता है बंदे को। ओह तो आप नज़र में देख सकते हैं कितना ज़्यादा पानी है। ये आपको दिखाएंगे थोड़ा जूम करके। ये देखिए आप कितना खतरनाक पानी बढ़ रहा है। देखिए ओह